लोग आ गए हैं अब लोहरदगा, बक्साइट की नगरी लोहरदगा। आज हम आपको यहाँ दिखाने वाले हैं बहुत ही बेहतरीन चीज़ जो कि झारखंड में है। मजा लीजिए भाई। जी भैया नमस्कार। नमस्कार। बोले भैया आज आप क्या बनाइएगा? चेयर बनाएंगे। चेयर बनाइएगा। और मैं आपको ये बता दूं दोस्तों, जो राजू भाई हैं इनका नाम है मोहम्मद उमैर। और ये लोहरदगा झारखंड में है, जगह एक रांची के नज़दीक। और लोहरदगा में साहू पेट्रोल पंप जो आप यहाँ से देख सकते हैं, ये है पेट्रोल पंप, साहू पेट्रोल पंप। और जस्ट इसके सामने गली है, उस अंदर इनका फैक्ट्री है अपना, जिसमें बनाते हैं ये सारा चीज़। और सबसे कमाल की बात ये है कि इनका जितना भी कुर्सी बना हुआ है वो लोहरदगा में हर टायर दुकान पे, हर दुकान में आपको एक न एक पीस देखने को मिल जाएगा, क्योंकि इतना नामी है ये। इनसे बनवाने के लिए लोग ऑर्डर देते हैं, और ख़ास करके इसीलिए हम भी बिहार से इनसे टाइम निकाल करके इनके पास आए हैं और सोचे थोड़ा सा इनका वीडियो ले लिया जाए। तो भैया आप क्या क्या चीज़ से बनाइएगा, थोड़ा सा हमारे दर्शकों को दिखाइए। सबसे पहले जो है अच्छा 8, 25, 16 का बीट चाहिए। अच्छा 8, 25, 16 का बीट चाहिए। बस वाला जो होता है, बस टायर जो होता है, साइज जो होता है, अच्छा 8, 25, 16 का ये बीट होता है। ठीक। उस टायर से बीट जो निकलता है, ठीक। इसको 2 फाड़ा ठीक 20 से किया जाता है। अच्छा, दो अलग अलग किया जाता है जी। इसको काट के जो है जी, कटर से, उसके बाद जो है इसको फ्रेम बना दिया जाए। अच्छा इसका फ्रेम बनाया गया। हाँ जी ठीक ये है। जो फ्रेम देख रहे हैं, ये अच्छा इस टाइप का फ्रेम बनेगा। ये जो मैं बैठा हूँ, ठीक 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 ठीक। इस टाइप का फ्रेम ये काट के, जैसे ये मैं बड़ा वाला काटा। अच्छा ये सारा हो गया आपका नीचे का फ्रेम। नीचे का फ्रेम ठीक है। पहले काट के जो है ये देखिए। अच्छा हाँ ठीक है, सही है। और इसमें आप जो बनाइएगा तो आपके पास यही औजार है और मशीन वगैरह नहीं है? नहीं माने आप लोकल में सिर्फ एक ड्रिल मशीन है और ये छुरी है, 2 छुरी और यही नॉर्मल चीज़ से भी आप बनाते हैं। बहुत ही कमाल का चीज़ है कि आपके पास हुनर ऐसा है कि साधन का ज़रूरत नहीं और आप सामान ज़बरदस्त तैयार करते हैं। वो हम अपने दर्शकों को आज दिखाएंगे, जो वीडियो हम लोग का बनेगा उसमें हम दिखाएंगे। और आप कुछ और हमारे दोस्तों को उससे कहना चाहेंगे तो बोलिए एक बार। दोस्तों से कहना यही चाहेंगे कि हमको लाइक करें और जो है अपने दोस्तों को सलाम नमस्कार। राजू भाई का मेहनत ज़बरदस्त।